चाबी तो खोल ले पहले, चाबी। राम राम, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज साहिब और आप देख रहे हैं के ब्रोस। तो गाइज मैंने अपनी जो RX 100 तैयार की थी, लास्ट वीडियो देखी होगी आपने, तो उसका इंजन मैंने पेंट होने दिया था और इंजन पेंट होकर उसका आ चुका है मेरे पास। तो गाड़ी शॉप पे खड़ी है, इंजन भी शॉप पे रख दिया मैंने। तो अब चलते हैं शॉप पे और आपको थोड़ी इंजन की सिमेटिक दिखाऊंगा, फिट करूँगा। उसके लिए मैंने बेंगलोर से एक इंस्टाग्राम पेज है मोटोकोर के नाम से, बस उसके लिए मैंने शॉर्ट बार हैंडल मंगाया था, वो भी आ चुका है। वो भी इंस्टॉल करेंगे उसमें हम आज। और बाकी कुछ थ्रॉटल भी लगाया उसमें हमने, तो वो भी दिखाऊंगा आपको। थोड़ी वायरिंग वगैरह काम किया और उसमें जैसे डीपर स्विच दिया मैंने और हज़ार का स्विच भी दे दिया, एक इंडिकेटर नॉर्मल सा। तो चलिए वो भी दिखाऊंगा आपको। चलो चलते हैं आप शॉप पे। बाकी पहले आप जरा मेरी RX 125 देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। देखा ये खड़ी हमारी RX 125। A few moments later. बस ये हमारी RX 100 है। इसका इंजन पेंट का चुका है मेरे पास और बेहतरीन पेंट किया इंजन में। देखिए RX 100 98 cc G1। तो फिलहाल सफाई चल रही है, फिर करेंगे इसको फिट। The next morning. गुड मॉर्निंग गाइज वंस अगेन। तो आज ये नेक्स्ट डे है, कल सैटरडे था, संडे है, बहुत सुस्ती भरा दिन है आज का। सो गाड़ी में फिलहाल हमने हैंडल इंजन में इंस्टॉल कर लिया है और हैंडल में इंस्टॉल कर लिया है, क्विक थ्रॉटल भी इंस्टॉल कर लिया है। बाकी इसका साइलेंसर है ओरिजिनल वाला, स्टॉक जिसमें आवाज़ नॉर्मल है, वो साइलेंसर, एग्जॉस्ट और आपका फ्रंट मड गार्ड और रियर मड गार्ड ये मैंने पेंट होने दे दिया है, क्योंकि या फिर ब्लैक करता हूँ, पूरी गाड़ी ब्लैक कर लेता हूँ। सो वो शाम को मिलेगा पेंट होकर, वो भी इंस्टॉल करेंगे। तो गाइस गाड़ी मतलब हैंडल आने के बाद चलाने में अलग ही फील आ रहा है। मैं भी आपको रोड पे ही निकलेंगे गाड़ी के बारे में चला दिखाऊंगा। बहुत अच्छा है, व्यू अच्छा आएगा आपको भी, और गाड़ी की आवाज़ भी बहुत प्यारी आ रही है। तो चलिए थोड़ा गाड़ी के लुत्फ़ एंजॉय कीजिए आप, फिर आपको दिखाएंगे बाइक को दिखाएंगे कैसी है गाड़ी। गाइस हमारी RX 100 पेंट हो चुकी है और ये देख रहे हैं आप इसको। रियर मड गार्ड भी, फ्रंट मड गार्ड ब्लैक पेंट हो चुका है एकदम बेहतरीन तरीके से। ये है इसका शॉर्ट बार हैवी गॉज हैंडल है, ये क्विक थ्रॉटल है बिन बोन का, काफ़ी बड़े रिस्पॉन्स है। मैं चला के चेक कर लिया, मज़ा आया तो बिल्कुल। बाकी आप देख रहे हैं इंजन पेंट भी बहुत अच्छा हो गया इसका, सब सही है। अब स्टिकर वगैरह लगने हैं, वो भी लग जाएंगे, स्टिकर भी लगवा देंगे इसके भी। देखिए क्वालिटी अच्छी हुई है पेंट की, काफ़ी पेंट जॉब और एग्जॉस्ट भी अच्छा पेंट जॉब हुआ है। ये देखिएगा, ये ठोकना पड़ता है ना किक की वजह से, किक स्टार्टर चेंज करो या सिलेंसर को ठोक दो होगा मोड़ मार के, तो जुगाड़ कर दिया इसमें हमने। बाकी अब गाड़ी का लुक अच्छा आ रहा है वही पहले से। चेन कवर भी गाइस अच्छे लग रहे हैं, इसलिए मैंने इस बार करा दिया हूँ पेंट। तो देखिए काफ़ी अच्छी क्वालिटी का पेंट जॉब हुआ है इसमें। ये देखिए, ये देखो थोड़े बहुत धब्बे वगैरह दिख रहे हैं, इसलिए कवर अप नहीं करे, चंपल खुल के नहीं कराया मैंने, पैक इंजन में पेंट कराया है, उसमें गड़बड़ी आई है। चेन कवर वगैरह सब ब्लैक हो चुके हैं, रियर मड गार्ड भी ब्लैक हो गया। ऐसे कुछ लुक आ रही है गाड़ी की, और मतलब गाड़ी का फ्रंट से लुक काफ़ी अच्छा हो चुका है, एकदम बेहतरीन लग रही है गाड़ी। तो गाइस जैसे आप देख रहे हैं ये हमारी RX 100 खड़ी है। इसमें थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन जो किए थे बताए नहीं मैंने आपको। जैसे इसमें आके देखिए हमने डिस्क ब्रेक सेटअप लगा रखा है इसमें। ये जो है गाइस आप मुझे बहुत को पता होगा, नहीं पता होगा कि डिस्क ब्रेक सेटअप है ये वाला, ये है ग्लैडिएटर का। तो मैंने इसमें स्पोक्स नहीं रखे, स्पोक्स मेरे रिम बिल्कुल ओरिजिनल थे और एकदम ओके थे, और वो मेरे पास पड़े हैं मेरी शॉप पे। मैंने पीछे जोड़ा नंबर संभाल के रखे हुए हैं। ये पूरे शॉकर बॉटम के साथ बदले हुए हैं, जो कि ओरिजिनल हैं, यामा ग्लैडिएटर के शॉकर हैं ये। और ये अलॉय व्हील्स भी उसी के हैं। इसमें ट्यूबलेस टायर लग सकते हैं, मैंने लगाए नहीं मैंने, क्योंकि पुराने टायर ठीक थे से कंडीशन में, डिस्क डुस्क सब ओके है बिल्कुल। इसकी शॉकर के बॉटम सही था, आते पूरा सेट लगाना पड़ता है हमें ये, अगर हमें गाड़ी को डिस्क ब्रेक वाली बनानी है। तो अगर आप चाहें तो आप कमेंट करना, इसकी डेडिकेटेड वीडियो अलग बना दूँगा मैं। पूरा शॉकअप्स, बॉटम, रॉड्स, कैलिबर, मास्टर सिलेंडर, ऊपर का डिस्क प्लेट, शॉक, अलॉय व्हील, सब कुछ ग्लैडिएटर का इंस्टॉल किया मैंने इसमें, आगे भी और पीछे भी। बस ये देखिए पीछे का हिसाब किताब। बस पीछे जो देख रहे हैं ना आप, ये डायरेक्ट फिट होगा,
इसका भी आपको मैं एक डिटेल वीडियो अगर आप लोगों को चाहिए होगी तो कमेंट में जरूर करना, मैं बता दूँगा। डिटेल वीडियो इसकी बन जाएगी। इसमें अलॉय व्हील है ग्लैडिएटर का पीछे का, स्विंग आर्म हमारा RX 100 वाला ही है, ड्रम प्लेट भी ग्लैडिएटर की है, और हमारा हब जो होगा ना चेन स्पॉकेट वाला वो भी यामाहा का ही रहेगा। अगर ग्लैडिएटर का लगाएंगे तो वो नहीं चलेगा, इसमें लगाना पड़ेगा हमें जो ये क्या बोलते हैं अपनी RX 100 का हब, और ड्रम प्लेट वगैरह सब उसका आएगा। एक्सेल अंदर की जो छोटी सी वो होती है पिन होती है वो भी उसी की आएगी, सब कुछ उसी का आएगा। बाकी इसमें आप शॉकर्स देख रहे हैं, ये शॉकर लगाए हैं मैंने इसमें शाइन के पुराना मॉडल के, बहुत ही कंफर्टेबल शॉकर है ये। गाड़ी थोड़ी हाइट भी ऊंची कर दी मैंने इसकी गाड़ी की। बाकी सीट गाड़ी की नहीं आएगी फिलहाल, बस बाकी ऐसा कुछ काम नहीं है। मीटर भी देख लीजिए आप, पुराना है मीटर, ये भी नहीं आएगा। पर अब ये जो ग्लैडिएटर का सेटअप लगाया है ना मैंने इसमें, ये डायरेक्ट फिट है, कुछ नहीं आपको अल्ट्रेशन करने की ज़रूरत है, डायरेक्ट फिट है। और इन फ्यूचर कभी आपको अगर बदलना भी हो तो इसको इजीली बदल भी सकते हो। अगर आपको ओरिजिनल पे दोबारा से स्वैप करना है इसको तो आप बहुत इजीली कर सकते हो, कुछ नहीं करना, एंड बस निकालना है और लगाना है। डायरेक्ट फिट है, कोई ऑल्ट्रेशन नहीं है, कोई कटिंग नहीं है, कुछ नहीं है अलग से। गाड़ी की RC जा रखी है वैलिडो ने, और नंबर प्लेट भी इसकी भी लगी नहीं है, आगे से मोनोग्राम लगाए ये देखिए, और पीछे भी यही हिसाब किताब है इसमें ना। पीछे ये मैंने जैसे दी थी, ये वो भाई ने लगा था नंबर, तो ये नंबर प्लेट है वो नहीं बनने दे रहा हूँ मैं। पापा आ चुके हैं, पापा जा रहे हैं मार्केट, एक गाड़ी का हमें थोड़ा सा काम कराना था। जस्ट बगल में हमारे जो नंबर प्लेट वगैरह लिखते हैं वो है, तो डायरेक्ट उनसे ही कराएंगे। तो वो दिखाता हूँ, मैंने इसके लिए एक एक्स्ट्रा जो है नंबर प्लेट के लिए वो मंगवाया था, वो दिखाता हूँ आपको भी। ये देखिएगा मैंने इसके लिए ये मंगाया था यामाहा का, इसमें नंबर प्लेट की जाएगी। नंबर प्लेट के लिए वैसे लगा मुझे सही है हिसाब किताब है, अलग नंबर प्लेट लगा बहुत बड़ी सी लगती है, वो अच्छी लगती है ऑरिजिनल है तो क्या, तो मैंने ये लगाया इसके लिए। और एक सिंपल नंबर प्लेट है मेरे पास पीछे के लिए, वो भेज दिया। वैसे ये ब्लैक नंबर प्लेट एक पीछे के लिए बन के आएगी, और आगे की ये रखी है। The next day. हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। सो आज 2.5 करोड़ साल बाद हम लोग उठ चुके हैं और निकल रहे हैं राइड पे, गाड़ी से मेडिक्स लेने के लिए। 2.5 करोड़ साल बाद कम से कम। तो हेलमेट वगैरह कैमरा सेटअप कर लिया है, चलते हैं फटाफट से जाएंगे शॉर्ट स्पिन पे मेगे पॉइंट तक, फटाफट से आएंगे वापस, लेट नहीं करेंगे क्योंकि काम भी कुछ होता है। चलो भाई चलते हैं, मिलते हैं बाइक। एक कैमरा में मैंने छोटा मोड लगाया है ना, भाई चलाएगा जो याली बाइक, वही देखिएगा। और फिलहाल मैं चलाऊँगा याली, इसका तुम थोड़ी देर स्टॉप कर लेंगे। भाई देख रहे हैं आप बाइक्स को, कोल्ड स्टार्ट में आवाज़ सुन रहे दोनों की, गिरा दियो। चल तू चल ला के आज फाइनली हमारी दोनों यामा उतर चुके रोड पे, अभी साथ साथ और फिर लड़के आने वाला है आज। पीछे और बड़ी भयंकर आई है उसकी। शिव मंदिर दर्शन कर लीजिए एकदम बढ़िया तरीके से। ये चलाने का ब्लॉग बनाने का दोनों साथ साथ मेरा मेन मोटिव ये है कि देहरादून में भी मतलब ऐसा कुछ हो, एक क्लब बने हमारा RX लवर्स का, और जितने भी RX लवर्स हैं सब कुछ हो सारे ऐसे मतलब संडे राइड कोई वीकेंड राइड में निकले, काफ़ी मज़ा आता है उसमें। अभी 2 RX है, अभी तो 10 हो गई ना, अलग अलग साउंड देगी, लोग देख देख के पागल हो जाते हैं। क्रेज़ बहुत उठता है देहरादून में RX का, बट अभी भी उतना नहीं आ पा रहा है निकल के जितना आना चाहिए। तो मार्केट में भी जैसे अब तो RX आ रही है ना अलग अलग बच्चों की, तो वो देख के ना एक दूसरे को अलग सोचते हैं कि हम इग्नोर करें टोरा, हम तो देख के भैया अप्रिशिएट करते हैं। पूरी गाड़ी ऐसी खींच रहा है, देख हो गया खींचा हमारा इससे देख रहे हैं।
भी ऐसी हालत कर रहा है ना। देख रहे हैं कि बढ़िया लग रही है हमारी आर्समेड। चलाते हैं कितना आवाज इतनी होगी, और जब चलते दिख रहा हूँ ना आगे तो साफ चल रहा है, पता कितनी लाउड आवाज है इसमें। प्रोफेशनल ड्राइवर गाड़ी चला गाड़ी चला रहा है। बंद कर दिया कैमरा? हाँ बंद कर दिया। चिपका ही नहीं साला। चिपका नहीं, वो हेलमेट यूँ करके मेरे मुंह में आ रहा पूरा। भारी हो गया ना बाइक से। हाँ भारी हो गया हेलमेट। तभी तो बोला हेलमेट लूंगा मैंने। अब हेलमेट लेना पड़ेगा यार। एक ग्लव्स पहन के चलाना और महाभारत है, तो बड़े मोटे ग्लव्स यूँ करके हाथ ऐसे दुख रहा है। दूंगा हाथ? ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ले करने दूं? मैं ये ठीक है भाई, पुराने हैं ना थोड़े। हाथ होगी अब। चाबी तो खोल ले पहले, चाबी। वेल डन। सो गाइस हम पहुंच चुके हैं लोकेशन पे। थोड़ा हम बैकग्राउंड की तरफ आए थे तो रुक के उसमें ले रहे गाड़ी की, और ठंड हो रही है बहुत ज़्यादा। भाई वैसे ठंड कैसी लग रही है? ठंड बहुत भयंकर हो रही है यहाँ पे। बस सही है, बहुत ठंड हो रही है। और अब हम ये जो आवाज़ सुन रहे ना पीछे बैकग्राउंड में, ये चिड़चिड़ाहट की आवाज़, ये बहुत ही गजब आवाज़ आती है। सो अब हम फिलहाल थोड़ा सी रखना है गाड़ी की और चले। While चलो खाएगा अरे चलो तो जाएंगे छोले कुलचे। तो गाइस हम रुक चुके हैं अब एक पेट पूजा करने। ये हम है, मैं हूँ, ये भाई है, और ये हमारी दो आरएक्स खड़ी है। भाई छोले कुलचे बना रहे हैं वहाँ पे, और हम छोले कुलचे खाने वाले हैं। हमारे लोले कुलचे आ चुके हैं, छोले कुलचे मतलब। अरे भाई खा के टेस्ट कर चुका है। अरे ढक दिया देखो दोबारा, इतना बेशर भाई ये देखो वीडियो अच्छी आ जाए। इतना बेशर में नहीं हुई नहीं है, ये बहुत बेशर है। मैं इसी कैटेगरी में आता हूँ देखो। मतलब बैटरी तो खत्म नहीं हो गया, बंद होगी। सो गाइस अभी रात का टाइम में मैं वीडियो एडिट कर रहा था बैठ के, ये देखिए। सो मैं वीडियो एंड करना भूल गया था, तो चलिए इस करते हैं इस वीडियो को एंड। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, कुछ भी पार्ट इसमें आपको पसंद आया हो, तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स में। तो मिलते हैं आपको किसी ऐसी वीडियो से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।